Hello students, in this video I Abhay Kumar going to discuss a very important topic in quantum mechanics for BSc part 3 physics honors and physics general courses for all universities in lecture number 6 of quantum mechanics. The topic is phase velocity and group velocity of a wave and relation between phase velocity and group velocity. This topic is also included in BSc Part 1 Physics Honors courses of the book Waves and Oscillations. So phase velocity, that is concepts of phase velocity and group velocity, is also a very important topic for BSc Part 1 Physics Honors courses. Now first of all we have to discuss phase velocity. When a monochromatic wave travels through a medium, its velocity of advancement in the medium is called the phase velocity. जब कोई monochromatic wave, monochromatic wave means a wave of single wavelength. एक वर्णी, मोनोक्रोमेटिक को हिंदी में एक वर्णी कहा जाता है. तो जब कोई मोनोक्रोमेटिक वेव, एक वर्णी तरंग किसी मीडियम से होकर ट्रेवल करता है तो उसका मीडियम में उस वेव के आगे बढ़ने की, एडवांस करने की का जो वेलोसिटी होता है, दैट इज वेलोसिटी ऑफ प्रोपेगेशन ऑफ द मोनोक्रोमेटिक वेव इन ए मीडियम इज कॉल्ड फेज वेलोसिटी. तो जब कोई मोनोक्रोमेटिक वेव किसी मीडियम से होकर ट्रेवल करता है तो उस मीडियम में उस मोनोक्रोमेटिक वेव के प्रोपेगेशन का, एडवांसमेंट का, आगे बढ़ने का जो वेलोसिटी होता है उसे फेज वेलोसिटी कहा जाता है. अल्टरनेटिव डेफिनेशन ऑफ द फेज वेलोसिटी इज, द फेज वेलोसिटी इज दैट वेलोसिटी विथ विच द प्लेन्स ऑफ कॉन्स्टेंट फेज of the wave travel through a medium. This is the alternative definition of phase velocity. Phase velocity वह velocity है जिसमें उस wave के constant phase, उस wave का कांस्टेंट फेज का प्लेन्स तल मीडियम से होकर ट्रेवल करता है, उस वेलोसिटी को फेज वेलोसिटी कहा जाता है. या दूसरा फेज वेलोसिटी का अल्टरनेटिव और विकल्पतः डिफिनीशन है, सेकेंड डिफिनीशन. और इसके हेल्प से, इस डिफिनीशन के हेल्प से हम फेज वेलोसिटी के लिए एक्सप्रेशन ऑब्टेन करेंगे. वी विल ऑब्टेन द एक्सप्रेशन फॉर फेज वेलोसिटी बाय दिस अल्टरनेटिव डिफिनीशन, दैट इज फेज वेलोसिटी इज दैट वेलोसिटी विथ विच द प्लेन्स ऑफ द कॉन्स्टेंट फेज ऑफ द मोनोक्रोमेटिक वेव
travel through a medium. We know that phase velocity is denoted by the symbol Vp. V suffix में P होगा, Vp. Vp symbol से phase velocity को denote किया जाता है. We know that the displacement of a plane harmonic wave or plane progressive wave traveling along positive x direction, that is the displacement equation is y equals to a small y is equal to a small a sine omega t minus kx, where a small a is the amplitude of the wave, omega is the angular velocity of the wave, t is time, a small t is the time, x, a small x is the distance along x axis, and k is propagation constant, which is 2 pi by lambda. From the alternative definition of phase velocity, omega t minus kx is the phase of the wave motion. Omega t minus kx is the phase of the wave motion. So from the definition of alternative definition of phase velocity, the planes of the constant phase travel through a medium is called phase velocity. That is phase omega t minus kx, that is phase of the wave motion remains constant. So omega t minus kx, kx is equal to constant according to definition, because the phase velocity is that velocity in which planes of the constant phase, planes of the constant phase travel through a medium. So phase omega t minus kx of the wave motion is constant. So omega t minus kx is equal to constant. Now differentiating both sides, we have differentiating both sides of equation 2 with respect to time t. We have differentiating both sides with respect to time t. Differentiating both sides of equation 2 with respect to time t, we have first term is omega t, so it is omega into d by dt of t, that is 1. तो केवल सिंपली क्या हो जाएगा, डी ओमेगा कांस्टेंट है तो, और टी वेरिएबल है तो ओमेगा यहाँ कांस्टेंट ही रहेगा, अनचेंज रहेगा, और मल्टीप्लाइड बाई डी बाई डी टी ऑफ टी, दैट इज डी बाई डी टी ऑफ टी इज 1. माइनस के इज ऑल्सो कांस्टेंट, विच इज नोन एज प्रोपेगेशन कांस्टेंट. के इज इक्वल टू 2 पाई बाई लेमडा, के इज इक्वल टू 2 पाई अपॉन लेमडा मल्टीप्लाइड बाई, तो के यहाँ कांस्टेंट रहेगा और वेरिएबल एक्स है तो एक्स का टाइम के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंसिएशन होगा. सो के इंटू डी एक्स अपॉन डी टी, एंड राइट हैंड साइड ऑफ इक्वेशन 2 इज कांस्टेंट बिकॉज फेज ऑफ द वेव मोशन इज कांस्टेंट अकॉर्डिंग टू द डिफिनीशन. सो डिफ्रेंसिएशन ऑफ कांस्टेंट इज 0, सो RHS बिकम्स 0. और वी कैन राइट इट एज ओमेगा मल्टीप्लाइड बाई डी बाई डी टी ऑफ टी इज 1 माइनस के इंटू डी एक्स बाई डी टी. डी एक्स बाई डी टी इज द वेलोसिटी विच इज फेज वेलोसिटी. सो डी एक्स इन प्लेस ऑफ डी एक्स बाई डी टी वी कैन राइट वी पी इक्वल्स टू 0, और वी कैन राइट इट एज ओमेगा इक्वल्स टू के इंटू वी पी. ओमेगा इक्वल्स टू साइड चेंज कर दें, नेगेटिव टर्म है कि माइनस के इंटू वी पी, तो इसे RHS में ले जाने पर पॉजिटिव हो जाएगा, तो ओमेगा इक्वल्स टू के इंटू वी पी. देयरफॉर वी पी फेज वेलोसिटी वी पी इक्वल्स टू ओमेगा बाई के, ओमेगा अपॉन के, एंड दिस इज द फॉर्मूला फॉर फेज वेलोसिटी ऑफ ए वेव, मोनोक्रोमेटिक वेव. फेज वेलोसिटी वी पी इक्वल टू ओमेगा अपॉन के
where omega is angular velocity of the wave and k is propagation constant. Here k is propagation constant, which is equal to 2 pi by lambda. So we have obtained the formula for phase velocity as Vp is equal to omega upon k. That is, phase velocity is the ratio of angular velocity of the wave to the propagation constant k. Now, group velocity. In actual practice, there are pulses of waves instead of a monochromatic wave of single wavelength. These pulses of waves consist of a number of waves differing slightly in frequency and wavelength. The superposition of these waves resulted to wave packet, which is denoted in figure 1 by dotted curves or dotted loop. When these pulses of waves travel through a medium, they superposed and the resultant wave motion is modulated. That is, these waves superposed constructively in the middle while destructively outside, that is at the two ends A and C. Thus, a modulated waveform is obtained due to superposition of group of waves. The dotted loop represents a group of waves or a wave packet, which is represented in figure 1. The groups of waves or wave packet moves forward in the medium with a velocity which is called the group velocity. Thus, group velocity is the velocity with which the slowly varying envelope of the modulated pattern due to a group of waves travels in a medium, which is group velocity. This is the modulated wave whose amplitude is maximum at point B, while amplitude is zero at two extreme positions A and C, that is at the nodes. Actual में single monochromatic wave के जगह एक wave group में किसी wave group में बहुत से pulses of waves होते हैं जो medium में एक साथ travel करते हैं, जिनके amplitude तथा frequency एक दूसरे से slightly different होते हैं. बहुत ही कम अंतर होता है. ग्रुप ऑफ वेव्स में जितने भी वेव्स होते हैं उनका वेवलेंथ
तथा फ्रीक्वेंसी एक दूसरे से थोड़ा सा अंतर होता है, स्लाइटली स्लाइट डिफरेंस होता है वेवलेंथ तथा फ्रीक्वेंसी में। जब ग्रुप ऑफ वेव्स मीडियम में ट्रेवल करते हैं तो एक दूसरे से इंटरफेयर करते हैं, तो जहां कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है वेव्स का सेम फेज में इंटरफेरेंस, तो वहां रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड मैक्सिमम हो जाता है, जैसा कि फिगर वन में मिडल पार्ट में इस वेव पैकेट दैट इज मॉड्यूलेटेड, जो वेव पैटर्न है दिस इज द मॉड्यूलेटेड वेव पैटर्न ओवर विच डॉटेड लूप रिप्रेजेंट्स वेव पैकेट। तो जब ग्रुप ऑफ वेव्स मीडियम में एक साथ ट्रेवल करते हैं तो जब सेम फेज में एक दूसरे से सुपरपोज्ड होते हैं, अध्यारोपित होते हैं, तो रिजल्टेंट वेव मोशन का एम्पलीट्यूड मैक्सिमम हो जाता है, जिसे इस मॉड्यूलेटेड वेव पैटर्न के मिडल में दिखाया गया है बी पोजीशन पर, जहाँ कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है। लेकिन इस बी पोजीशन मिडल पोजीशन के बाहर, मतलब दोनों साइड्स, मतलब लेफ्ट एंड राइट ग्रुप ऑफ वेव्स एक दूसरे से अपोजिट फेजेज में इंटरफेयर करते हैं, जिसके कारण डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होता है तथा रिजल्टेंट इंटेंसिटी, मतलब रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड वेव का पॉइंट ए तथा सी पर मिनिमम हो जाता है, जहां मिनिमम डिस्प्लेसमेंट है ए एंड सी पर रिजल्टेंट वेव का जो डिस्प्लेसमेंट है वो मिनिमम है, और वहां एम्पलीट्यूड क्या होगा, मिनिमम हो जाता है। तो इस प्रकार मॉड्यूलेटेड वेव का इन्वेलप स्लोली वैरी करता है, स्लोली मूव करता है, ट्रेवल करता है किसी मीडियम में, जिस वेलोसिटी से उसे ग्रुप वेलोसिटी कहा जाता है। दिस इज ड्यू टू द सुपरपोजिशन ऑफ ए ग्रुप ऑफ वेव्स, और ड्यू टू सुपरपोजिशन ऑफ वेव पैकेट विच इज रिजल्टेड टू ग्रुप वेलोसिटी। ग्रुप वेलोसिटी इज डिनोटेड बाई द सिंबॉल वी जी, स्मॉल वी सफिक्स में जी, और वनली और सिंपली कैपिटल जी। तो ग्रुप वेलोसिटी को वी जी सिंबॉल से या कैपिटल जी सिंबॉल से डिनोट किया जाता है। नाउ एक्सप्रेशन फॉर ग्रुप वेलोसिटी। सपोज ए वेव ग्रुप कंसिस्टिंग ऑफ ओनली टू कंपोनेंट्स, दैट इज वेव कंपोनेंट्स ऑफ इक्वल एम्पलीट्यूड्स स्मॉल ए बट स्लाइटली डिफरेंट एंगुलर फ्रीक्वेंसीज ओमेगा वन एंड ओमेगा टू एंड प्रोपेगेशन कॉन्स्टेंट्स के वन एंड के टू रेस्पेक्टिवली, देन देयर डिस्प्लेसमेंट्स आर गिवन बाई दैट इज डिस्प्लेसमेंट रिलेशन और डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन ऑफ ए प्लेन हार्मोनिक वेव वाई वन इक्वल्स टू ए साइन ओमेगा वन टी माइनस के वन एक्स। दिस इज डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन फॉर द फर्स्ट कंपोनेंट ऑफ द वेव इन द वेव ग्रुप, इट इज इक्वेशन नंबर वन। एंड डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन फॉर और डिस्प्लेसमेंट फॉर द सेकेंड कंपोनेंट ऑफ वेव इन द वेव ग्रुप इज गिवन बाई वाई टू इज इक्वल टू अ स्मॉल ए विच इज द एम्पलीट्यूड, बिकॉज एम्पलीट्यूड ऑफ
amplitudes of both components of waves in the wave group is same, which is taken as a small a. So y2 is equal to a small a sine omega 2t minus k2x. This is equation number 2. यहाँ सपोज किया गया कि किसी वेव ग्रुप में केवल दो वेव कंपोनेंट्स हैं जिनके एम्पलीट्यूड तो सेम है, जिसे स्मॉल ए से डिनोट किया जाता है यहाँ, लेकिन उनके फ्रीक्वेंसीज में थोड़ा अंतर है और फर्स्ट वेव कंपोनेंट का फ्रीक्वेंसी एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा 1 है तथा सेकेंड वेव कंपोनेंट का एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा 2 है तथा प्रोपेगेशन कांस्टेंट भी स्लाइटली डिफरेंट है. फर्स्ट वेव कंपोनेंट का वेव ग्रुप में प्रोपेगेशन कांस्टेंट k1 है तथा सेकेंड वेव कंपोनेंट का वेव ग्रुप में प्रोपेगेशन कांस्टेंट k2 है तथा वेव मोशन मतलब वेव ग्रुप का मोशन पॉजिटिव एक्स एक्सिस के अलोंग हो रहा है. नाउ यूजिंग द प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन of waves, the resultant displacement of the wave motion is y equals to resultant, therefore resultant displacement of the wave motion is given by y is equal to y1 plus y2 using the principle of superposition of waves. Y equals to y1 plus y2 and y1 is a sine omega 1t minus k1x plus second term में भी ये है a sine omega 2 under bracket omega 2t minus k2x. तो a को common ले लिया जाए दोनों term में, तो a को हम bracket के बाहर कर देते हैं, both terms में common कर लिया जाए a small a को. सो ए अंडर ब्रैकेट साइन ओमेगा 1t माइनस k1x प्लस सेकेंड टर्म इज साइन ओमेगा 2t माइनस k2 माइनस k2x. दिस इज इक्वेशन नंबर 3. नाउ यूजिंग द ट्रिगोनोमेट्री फार्मूला ट्रिगोनोमेट्री फार्मूला इन दिस केस साइन c प्लस साइन d इक्वल्स टू 2 साइन c प्लस d बाई 2 इंटू कॉस c माइनस d बाई 2. In place of C, here omega 1 t minus k1x, and in place of D, omega 2t minus k2x in this equation number 3. So we have, using that formula, we have a small a, which is the amplitude of both components of waves in the wave group. So a under bracket is started 2 sine c plus d by 2, that is omega 1 plus omega 2 t upon 2. यहाँ omega वाले term को एक साथ कर लिया जाए और propagation constants k1 k2 है दोनों components of waves का, तो उसको एक साथ कर लिया जाए. तो 2 साइन यूजिंग द फार्मूला ट्रिगोनोमेट्री फार्मूला 2 साइन ओमेगा 1 प्लस ओमेगा 2 ब्रैकेट क्लोज्ड अंडर ब्रैकेट और टी ब्रैकेट के बाहर है अपॉन 2 इनटू ये उसके बाद प्लस k1 बीच में माइनस साइन है तो यहाँ पर माइनस लेना होगा k1 प्लस k2 ब्रैकेट क्लोज्ड आउट ऑफ द ब्रैकेट इज x अपॉन 2. मतलब इस फार्मूला यूज करने के बाद साइन c प्लस साइन d का फार्मूला यूज करने के बाद 2 साइन c प्लस d बाई 2, तो उसमें ओमेगा वाले टर्म को एक साथ कर लिया गया तो ओमेगा 1 प्लस ओमेगा 2 अंडर ब्रैकेट स्मॉल t अपॉन 2 और फिर k1 और k2 का टर्म को एक साथ कर लिया गया तो यहाँ माइनस k1x है वहाँ माइनस k2x है तो माइनस k1 प्लस k2 अंडर ब्रैकेट के अंदर प्लस हो जाएगा तो k1 प्लस k2 ब्रैकेट क्लोज्ड इन टू एक्स अपॉन 2. तो ये साइन वाला हो गया 2 साइन c प्लस d बाई 2 इन टू अब क्या है इन टू कॉस
सी माइनस डी बाई टू, तो फिर यहाँ पर कॉस सी माइनस डी मतलब ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू अपॉन टू इंटू टी, और फिर क्या है कॉस सी प्लस डी बाई टू मैंने टू साइंस सी प्लस डी बाई टू तो हो गया इंटू कॉस सी माइनस डी बाई टू, तो सी में कॉस में कॉस ओमेगा वाले टर्म को फिर एक साथ कर दिए, दोनों जो वेव कंपोनेंट्स है उसका फ्रीक्वेंसी ओमेगा वन कॉस ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू अपॉन टू इंटू टी माइनस, अब के वन और के टू का टर्म को एक साथ किया जाए तो माइनस अंडर ब्रैकेट के वन माइनस के टू एक्स ब्रैकेट के बाहर एक्स अपॉन टू ब्रैकेट क्लोज्ड। हमने फॉर्मूला का यूज कर लिया साइन सी प्लस साइन डी का। अब इसमें क्या है देयरफॉर वी हैव टू ए कॉस ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू अपॉन टू इंटू टी माइनस के वन माइनस के टू अपॉन टू इंटू एक्स, यह रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड हो गया, तो इसको उस टर्म को पहले लिख लिया जाए तो टू ए कॉस ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू अपॉन टू माइनस इंटू टी, टी ब्रैकेट के बाहर है ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू अंडर ब्रैकेट माइनस के वन माइनस के टू अंडर ब्रैकेट इंटू एक्स आउट ऑफ द ब्रैकेट इज एक्स अपॉन टू, तो कॉस वाले टर्म को मैंने पहले लिख लिया टू ए टू इंटू ए फॉर्मूला यूज करने के बाद तो टू इंटू ए कॉस ओमेगा वन अंडर ब्रैकेट ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू इंटू टी अपॉन टू माइनस के वन माइनस के टू अपॉन टू इंटू एक्स इंटू, अब साइन वाले टर्म को इसके बाद लिखा जाए इंटू साइन ओमेगा वन प्लस ओमेगा टू अंडर ब्रैकेट इंटू टी अपॉन टू माइनस के वन प्लस के टू अपॉन टू इंटू एक्स, एंड दिस इज इक्वेशन नंबर फोर विच रिप्रेजेंट्स द रिजल्टेंट डिस्प्लेसमेंट ऑफ द टू सुपरपोज्ड वेव्स इन द ट्रेवलिंग थ्रू ए मीडियम, एंड दिस ऑल्सो रिप्रेजेंट्स द इक्वेशन ऑफ ए प्लेन हार्मोनिक वेव ऑफ फ्रीक्वेंसी साइन ओमेगा वन प्लस ऑफ फ्रीक्वेंसी ओमेगा वन प्लस ओमेगा टू अपॉन टी अपॉन टू ओमेगा वन प्लस ओमेगा टू अपॉन टू इंटू टी, एंड रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड विथ रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड इज टू ए कॉस ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू अंडर ब्रैकेट ब्रैकेट क्लोज इंटू टी बाई टू माइनस के वन माइनस के टू अपॉन टू ब्रैकेट क्लोज इंटू एक्स। लेट टू ए कॉस ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू टी अपॉन टू माइनस के वन माइनस के टू इंटू एक्स अपॉन टू एच कैपिटल ए विच इज द रिजल्टेंट एम्पलीट्यूड। दस इट इज क्लियर डेट द रिजल्टेंट वेव मोशन इज मॉड्यूलेटेड इन अ स्पेस हैविंग मैक्सिमम एम्पलीट्यूड टू ए एंड फ्रीक्वेंसी ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू अपॉन टू एंड प्रोपेगेशन कॉन्स्टेंट के वन माइनस के टू अपॉन टू एंड द मैक्सिमम एम्पलीट्यूड इज टू ए एंड दिस इनवेलप दैट इज दिस मॉड्यूलेटेड इनवेलप इज प्रोपेगेटेड थ्रू ए मीडियम थ्रू द मीडियम अंडर कंसिडरेशन एंड विच इज कॉल्ड ग्रुप वेलोसिटी। सो द वेलोसिटी ऑफ द मैक्सिमम एम्पलीट्यूड ऑफ द ग्रुप ऑफ वेव्स इज गिवेन बाय ग्रुप वेलोसिटी विच इज गिवेन बाय वी जी इक्वल्स टू ग्रुप नाउ ग्रुप वेलोसिटी इज वी जी इक्वल्स टू ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू दैट इज चेंज इन फ्रीक्वेंसी बाय
चेंज इन प्रोपेगेशन कॉन्स्टेंट या डिफरेंस इन प्रोपेगेशन कॉन्स्टेंट, डिफरेंस इन टू फ्रीक्वेंसीज ओमेगा वन एंड ओमेगा टू वी हैव टेकन फॉर द टू कंपोनेंट्स ऑफ द वेव्स इन द वेव ग्रुप, वाइल के वन एंड के टू आर दियर प्रोपेगेशन कॉन्स्टेंट. तो ग्रुप वेलोसिटी वी जी इज इक्वल्स टू डिफरेंस इन टू फ्रीक्वेंसीज ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू अपॉन के वन माइनस के टू. एंड ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू दिस डिफरेंस कैन बी रिप्रेजेंटेड बाई डेल्टा ओमेगा अपॉन डेल्टा के. दिस इज इक्वेशन नंबर 5. एंड विच इज द एक्सप्रेशन फॉर, दिस इज द एक्सप्रेशन फॉर ग्रुप वेलोसिटी. वीजी इज इक्वल टू, वीजी इज द ग्रुप वेलोसिटी, वीजी इज ग्रुप वेलोसिटी, ग्रुप वेलोसिटी इक्वल्स टू डेल्टा. फाइनली इट इज डेल्टा ओमेगा बाय डेल्टा के, वेयर डेल्टा ओमेगा इज डिफरेंस इन टू फ्रीक्वेंसीज ओमेगा वन एंड ओमेगा टू ऑफ टू कंपोनेंट्स, टू वेव्स कंपोनेंट्स, टू कंपोनेंट्स ऑफ द वेव ग्रुप, वाइल के वन एंड के टू आर डियर प्रोपेगेशन कॉन्स्टेंट्स, दैट इज प्रोपेगेशन कॉन्स्टेंट्स ऑफ टू वेव कंपोनेंट्स ऑफ द वेव ग्रुप. सो ओमेगा वन माइनस ओमेगा टू डिफरेंस इन टू फ्रीक्वेंसी इज रिप्रेजेंटेड बाई डेल्टा ओमेगा एंड के वन माइनस के टू इज रिप्रेजेंटेड बाई डेल्टा के. नाउ इफ इफ ए ग्रुप दैट इज वेव ग्रुप, इफ ए वेव ग्रुप कंटेन्स ए नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसीज कंपोनेंट्स इन एन इनफाइनाइटली स्मॉल फ्रीक्वेंसी इंटरवल, देन द एक्सप्रेशन फॉर द ग्रुप वेलोसिटी कैन बी रिटन एज वीजी इक्वल टू डी ओमेगा बाई डी के. तो अगर किसी वेव ग्रुप में बहुत सारे नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी, मतलब बहुत से फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स हैं बहुत ही स्मॉल फ्रीक्वेंसी इंटरवल में, इन एन इनफाइनाइटली स्मॉल फ्रीक्वेंसी इंटरवल, देन वी कैन राइट इक्वेशन 5 एज वीजी इक्वल टू डी ओमेगा अपॉन डी के. इन दैट केस इफ ए ग्रुप वेव ग्रुप कंटेन्स ए नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स इन एन इनफाइनाइटली स्मॉल फ्रीक्वेंसी इंटरवल. तो राइट डाउन इफ ए वेव ग्रुप कंटेन्स ए नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स बहुत सारे फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स हैं किसी वेव ग्रुप में बहुत ही स्मॉल इंटरवल में, इनफाइनाइटली स्मॉल फ्रीक्वेंसी इंटरवल में अगर बहुत सारे कंपोनेंट्स फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स प्रेजेंट हैं किसी वेव ग्रुप में. सो इफ़ ए वेव ग्रुप कंटेन्स ए नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स इन एन इनफाइनाइटली मीन्स वेरी स्मॉल, इन एन इनफाइनाइटली स्मॉल फ्रीक्वेंसी इंटरवल, इन एन इनफाइनाइटली स्मॉल फ्रीक्वेंसी इंटरवल, बहुत स्मॉल इंटरवल में, फ्रीक्वेंसी इंटरवल में अगर बहुत सारा फ्रीक्वेंसी कंपोनेंट्स किसी वेव ग्रुप में प्रेजेंट है तो इक्वेशन 5 वीजी इक्वल टू डेल्टा ओमेगा बाय डेल्टा के को रिप्रेजेंट किया जा सकता है. ग्रुप वेलोसिटी वीजी इक्वल टू डेल्टा के जगह डी ओमेगा अपॉन डेल्टा के जगह डेल्टा की ओमेगा इज रिप्लेस्ड बाय डी ओमेगा एंड डेल्टा के इज रिप्लेस्ड बाय डी के. दिस इज द फाइनल एक्सप्रेशन फॉर ग्रुप वेलोसिटी वीजी इक्वल टू डी ओमेगा अपॉन डी के. दिस इज इक्वेशन नंबर 6. In last, we have to establish relation between phase velocity Vp and group velocity Vg. अंत में हम लोग group velocity तथा phase velocity के बीच relation
एस्टेब्लिश करेंगे। वी हैव फेज वेलोसिटी वीपी इज गिवन बाय ओमेगा अपॉन के, दैट इज द रेशियो ऑफ एंगुलर फ्रीक्वेंसी और एंगुलर वेलोसिटी टू द प्रोपेगेशन कांस्टेंट इज कॉल्ड फेज वेलोसिटी। सो ओमेगा इक्वल्स टू एंगुलर फ्रीक्वेंसी, ओमेगा इज इक्वल्स टू के मल्टीप्लाइड बाई वी पी। दिस इज फेज वेलोसिटी, वी पी इक्वल टू ओमेगा बाई ओमेगा अपॉन के, देयरफॉर ओमेगा इक्वल्स टू के इंटू वी पी। नाउ ग्रुप वेलोसिटी इज गिवन बाई वी जी इक्वल्स टू डी ओमेगा अपॉन डी के, और इस रिलेशन को अभी हमने ऑब्टेन किया था कि ग्रुप वेलोसिटी वी जी इक्वल्स टू डी ओमेगा अपॉन डी के। और वी जी इक्वल्स टू डी अपॉन डी के एंड ओमेगा कैन बी रिप्लेस्ड बाई के इंटू वी पी, ओमेगा की जगह के इंटू वी पी रख दिया जाए ग्रुप वेलोसिटी के फॉर्मूला में। तो डी अपॉन वी जी इक्वल्स टू वी जी इज द ग्रुप वेलोसिटी, सो वी जी इक्वल्स टू डी अपॉन डी के एंड ओमेगा इज के इंटू वी पी। सपोज दिस इज इक्वेशन नंबर ए, ओमेगा इक्वल्स टू के इंटू वी पी, यूजिंग ए इन द फॉर्मूला ऑफ ग्रुप वेलोसिटी वी जी इक्वल्स टू डी ओमेगा अपॉन डी डी के, और ओमेगा के जगह हमने इक्वेशन ए से के इंटू वी पी रखा, जो कि फेज वेलोसिटी का फॉर्मूला वी पी इक्वल्स टू ओमेगा बाई के से ऑप्टेन हुआ एंगुलर फ्रिक्वेंसी और एंगुलर वेलोसिटी का वैल्यू ओमेगा इजक्वल टू के इंटू वी पी, जिसे ग्रुप वेलोसिटी के एक्सप्रेशन में रखा गया डी बाई डी के, और डी बाई डी ओमेगा बाई डी के में ओमेगा के जगह रखा गया के इंटू वी पी। देयरफॉर वी जी इजक्वल टू डी बाई डी के अंडर ब्रैकेट के इंटू वी पी। अब यहाँ पर डिफ्रेंसिएशन है के रिस्पेक्ट में प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस का, एक फंक्शन है के प्रोपेगेशन कांस्टेंट, दूसरा है फेज वेलोसिटी। तो फर्स्ट फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करेंगे के को सेकेंड फंक्शन को कांस्टेंट रखते हुए, तो क्या होगा डी बाई डी के ऑफ के इजक्वल टू वन, तो फर्स्ट टर्म में क्या हो जाएगा सेकेंड, क्योंकि सेकेंड फंक्शन को हमने वी पी को कांस्टेंट रखा है, तो वी पी हो जाएगा वन इंटू वी पी डैट इज वी पी प्लस, अब फर्स्ट फंक्शन को कांस्टेंट रख दिया जाए के को, और सेकेंड फंक्शन जो वी पी है प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस का डिफ्रेंशिएशन में, तो फर्स्ट फंक्शन को कांस्टेंट रखें तो के को डिफ्रेंशिएशन सिंबल से बाहर ले डी बाई डी के जो ब्रैकेट है उसके बाहर कर दिया जाए के को कांस्टेंट रखते हुए, तो के इंटू डी भी डी वी पी अपॉन डी के, ये हो गया कौन ये वी जी, वी जी इक्वल्स टू हो गया वी पी प्लस के इंटू डी वी पी अपॉन डी के आफ्टर डिफ्रेंशिएटिंग आर एच एस विथ रिस्पेक्ट टू के, दैट इज डिफ्रेंशिएशन ऑफ द प्रोडक्ट ऑफ टू फंक्शंस में बीच में प्लस साइन यूज होता है जो कि किया गया। अब के इक्वल टू होता है टू पाई बाई लेमडा, के क्या है प्रोपेगेशन कांस्टेंट है टू पाई अपॉन लेमडा, लेमडा इज द वेव लेंथ ऑफ द वेव मोशन। सो वी जी इक्वल्स टू ग्रुप वेलोसिटी वी जी इक्वल टू फेज वेलोसिटी प्लस के इक्वल टू टू पाई अपॉन लेमडा मल्टीप्लाइड बाई डी वी पी अपॉन डी के, डी के की जगह फिर से हम रिप्लेस करेंगे के जगह टू पाई बाई लेमडा, और न्यूमरेटर में भी के जगह टू पाई बाई लेमडा रिप्लेस किया गया इंटू के इजकल टू टू पाई बाई लेमडा प्लस मल्टीप्लाइड बाई डी वी पी अपॉन डी के, तो के जगह के इज रिप्लेस्ड बाई अगेन के इज रिप्लेस्ड बाई टू पाई बाई लेमडा। नाउ वी हैव ग्रुप वेलोसिटी वी जी इक्वल्स टू वी पी प्लस टू पाई बाई लेमडा सेकेंड टर्म में इंटू डी वी पी अपॉन डी ऑफ टू पाई बाई लेमडा, टू पाई कांस्टेंट है टू पाई को बाहर कर लें डिफ्रेंशिएशन सिंबल से, तो टू पाई डी ऑफ वन बाई लेमडा, और वी जी इक्वल्स टू वी पी प्लस
टू पाई अपॉन लेमडा मल्टीप्लाइड बाई डी वी पी अपॉन टू पाई मल्टीप्लाइड बाई डिफ्रेंसिएशन ऑफ वन बाई लेमडा इजकल टू लेमडा को न्यूमरेटर में ले जा सकते हैं, लेमडा का पावर वन है डिनोमिनेटर में, ऊपर ले जाएंगे न्यूमरेटर में ले जाएंगे तो लेमडा टू द पावर माइनस वन, और उसके बाद बेसिक डिफ्रेंसिएशन फार्मूला यूज कर डी वाई बाई डी एक्स ऑफ एक्स एन इजकल टू एन एक्स एन माइनस वन, तो यहाँ पर लेमडा का पावर माइनस वन है, एक्स की जगह लेमडा है और एन की जगह माइनस वन, तो उस सिचुएशन में माइनस वन लेमडा माइनस वन डेट इज माइनस माइनस वन बाई लेमडा स्क्वायर, तो वन बाई लेमडा का डिफ्रेंसिएशन कितना हो जाएगा माइनस वन बाई लेमडा स्क्वायर और फिर इंटू डी लेमडा, तो डी ऑफ वन बाई लेमडा है इसलिए डी बाई डी लेमडा होता तो केवल माइनस वन बाई लेमडा स्क्वायर, लेकिन एग्जैक्ट डिफ्रेंसिएशन है डी ऑफ वन बाई लेमडा, सो वन बाई लेमडा का पहले माइनस वन बाई लेमडा स्क्वायर इंटू डी लेमडा, सो इन प्लेस ऑफ मतलब डिफ्रेंसिएशन ऑफ वन बाई लेमडा इजकल टू माइनस वन बाई लेमडा स्क्वायर इंटू डी लेमडा। अब यहाँ पर टू पाई से डिनोमिनेटर में डिनोमिनेटर कैंसिल हो गया न्यूमरेटर के टू पाई से, और फिर यहाँ लेमडा भी है डिनोमिनेटर में और वन बाई लेमडा स्क्वायर है इसके डिनोमिनेटर में, तो लेमडा से एक लेमडा फिर पावर कैंसिल हो गया, तो बीच में तो हो जाएगा ये प्लस माइनस माइनस है तो ये बीच का टर्म माइनस हो जाएगा, कोई प्लस माइनस माइनस, तो वी पी माइनस केवल लेमडा कितना पावर बचा एक पावर बचा, तो लेमडा का पावर वन डेट इज लेमडा और लेमडा चला जाएगा सेकेंड टर्म में न्यूमरेटर में, देयर फोर वी जी इक्वल्स टू वी पी और बीच में प्लस साइन है और यहाँ पर चूंकि डिफ्रेंसिएशन के बाद डी ऑफ वन बाई लेमडा इजकल टू माइनस वन बाई लेमडा स्क्वायर इंटू डी लेमडा, तो लेमडा से लेमडा भी कैंसिल हुआ है एक पावर, तो लेमडा चला जाएगा ऊपर और प्लस माइनस बीच में माइनस साइन हो जाएगा, लेमडा इंटू डी वी पी अपॉन डी लेमडा, एंड दिस इज द रिलेशन बिटवीन ग्रुप वेलोसिटी वी जी एंड फेज वेलोसिटी वी पी, एंड दिस इज इक्वेशन नंबर बी फॉर ए डिस्पर्सिव मीडियम। डिस्पर्सिव मीडियम इज दैट मीडियम इन विच फेज वेलोसिटी डज नॉट रिमेन्स कॉन्स्टेंट, दैट इज फेज वेलोसिटी इज वेरिंग, सो इट इज क्लियर दैट इट इज क्लियर फ्रॉम इक्वेशन नंबर बी दैट ग्रुप वेलोसिटी वी जी इक्वल्स टू वी पी माइनस लेमडा डी वी पी अपॉन डी लेमडा फॉर ए डिस्पर्सिव मीडियम, सो इन ए डिस्पर्सिव मीडियम ग्रुप वेलोसिटी वी जी इज स्मॉलर देन द फेज वेलोसिटी वी पी। डिस्पर्सिव मीडियम में जिसमें कि फेज वेलोसिटी कॉन्स्टेंट नहीं होता है, तो उस सिचुएशन में ग्रुप वेलोसिटी का वैल्यू फेज वेलोसिटी से क्या होगा कम होगा, क्योंकि फेज वेलोसिटी वी पी में से लेमडा वी पी डी वी पी बाई डी लेमडा जो टर्म है वह माइनस होगा, तो ग्रुप वेलोसिटी के वैल्यू को क्या कर देगा रिड्यूस कर देगा, फेज वेलोसिटी में से इतना टर्म कटेगा लेमडा डी वी पी बाई डी लेमडा, इसलिए ग्रुप वेलोसिटी का वैल्यू फेज वेलोसिटी के वैल्यू से कम होगा डिस्पर्सिव मीडियम में, लेकिन फॉर ए नॉन डिस्पर्सिव मीडियम इन विच फेज वेलोसिटी वी पी इजकल टू ओमेगा बाई वी ओमेगा बाई के रिमेन्स कॉन्स्टेंट, तो उस सिचुएशन में डी वी पी बाई डी लेमडा क्या हो जाएगा, क्योंकि फेज वेलोसिटी कॉन्स्टेंट है इसलिए जब इसका डी वी पी बाई डी लेमडा मतलब डिफ्रेंसिएशन लेंगे डिफ्रेंसियल कोफिशियंट करेंगे वी पी का डी लेमडा के रिस्पेक्ट में, तो क्या होगा चूँकि वी पी कॉन्स्टेंट है इसलिए डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, क्योंकि डिफ्रेंसिएशन का मतलब होता है चेंज एक वेरिएबल का दूसरे वेरिएबल के रिस्पेक्ट में चेंज, तो जो चीज़ कांस्टेंट है तो उसमें चेंज का क्वेश्चन कहाँ उठता है, देर इज नो क्वेश्चन ऑफ एनी चेंज इन ए कांस्टेंट, सो डी वी पी बाई डी लेमडा इजकल टू जीरो फॉर ए नॉन डिस्पर्सिव मीडियम। नॉन डिस्पर्सिव मीडियम इज दैट मीडियम इन विच फेज वेलोसिटी रिमेन्स कॉन्स्टेंट। नॉन डिस्पर्सिव मीडियम ऐसा मीडियम है जिसमें कि फेज वेलोसिटी वी पी कॉन्स्टेंट होता है, तो उसमें उस केस में वी पी कॉन्स्टेंट होगा तो डिफ्रेंसिएशन उसका डी लेमडा के रिस्पेक्ट में जीरो हो जाएगा, कॉन्स्टेंट का डिफ्रेंसिएशन जीरो होता है वी नो, सो दिस इज द रिलेशन फॉर इक्वेशन बी रिलेट्स इज द रिलेशन बिटवीन ग्रुप वेलोसिटी एंड फेज वेलोसिटी इन ए फॉर ए डिस्पर्सिव मीडियम। राइट डाउन दिस रिप्रेजेंट्स इक्वेशन बी रिप्रेजेंट्स रिलेशन बिटवीन ग्रुप वेलोसिटी वी जी
और एंड फेज वेलोसिटी वी पी फॉर ए डिस्पर्सिव मीडियम, डिस्पर्सिव मीडियम। और इस रिलेशन से यह भी क्लियर है कि डिस्पर्सिव मीडियम में ग्रुप वेलोसिटी वी जी का वैल्यू फेज वेलोसिटी से क्या होता है, कम होता है, क्योंकि ये जो टर्म माइनस हो गया है लेमडा डी वी बाई डी वी पी अपॉन डी लेमडा उसके कारण। एंड फॉर ए नॉन डिस्पर्सिव मीडियम इन विच फेज वेलोसिटी वी पी रिमेन्स कॉन्स्टेंट, इन दैट सिचुएसन डी वी पी अपॉन डी लेमडा दैट इज डिफ्रेंसिएशन ऑफ फेज वेलोसिटी वी पी विथ रेस्पेक्ट टू लेमडा इज जीरो। सो फॉर ए नॉन डिस्पर्सिव मीडियम दैट इज फेज वेलोसिटी वी पी इन विच फेज वेलोसिटी वी पी इज कॉन्स्टेंट देन डी वी पी अपॉन डी लेमडा रेट ऑफ चेंज ऑफ फेज वेलोसिटी विथ रेस्पेक्ट टू लेमडा सिंस वी पी इज कॉन्स्टेंट सो रेट ऑफ चेंज ऑफ फेज वेलोसिटी वी पी विथ रेस्पेक्ट टू वेवलेंथ लेमडा इज जीरो। पुटिंग डी वी पी बाई डी लेमडा इजकल टू जीरो इन द सेकेंड टर्म ऑफ इक्वेशन बी वी गेट सो इक्वेशन बी रिड्यूसेस टू वी जी इक्वल्स टू वी पी माइनस लेमडा डी वी पी बाई डी लेमडा इजकल टू जीरो therefore vg equals to vp that is in this case this is equation number c in this case group velocity vg is equal to phase velocity vp to non dispersive medium ke case mein phase velocity group velocity and phase velocity equal hota hai jabki dispersive medium ke case mein jo equation b hai usme group velocity vg ka value phase velocity vp se kam hota hai। नाउ दिस वीडियो इज कंक्लूडेड, यह वीडियो अब समाप्त होता है। यदि यह वीडियो आप सभी को पसंद आया हो तो आप सभी इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें तथा मेरे यूट्यूब चैनल फिजिक्स क्वांटम क्लासेस को अधिक से अधिक नंबर्स में सब्सक्राइब भी करें। थैंक यू वेरी मच।